बहुत दुख होता है जब मैं किसी बड़े सेलिब्रिटी को देखती हूँ कि उनके पास एक कैट होती है या एक पेट होता है और उसकी केयर नहीं करते। वो लोग बहुत रिच होते हैं, केयर करने के लिए एक्स्ट्रा सर्वेंट भी हो सकता है, पर वो इतने बड़े होने के बाद वो केयर नहीं करते। मुझे बहुत दुख होता है दिल से। जैसे आलिया भट्ट के पास इतना प्यारा सा कैट है और आई गेस इनके पास ये 4-5 ईयर्स है, बट जो इसकी आईज क्लीन है, यू कैन सी इसकी आईज आई गेस पूरे 1-2 वीक से या कब से क्लीन नहीं है पता नहीं। मैं अपने बच्चे के भी आईज क्लीन करती रहती हूँ। सिर्फ अच्छा खाना देने से और प्यार देने से नहीं होता, उनको भी प्रॉब्लम होती है, उनकी आईज ऐसे रहती है तो